आज दुनिया के 70 करोड़ लोग फालतू खर्चे में फंस चुके हैं और ये बात नहीं जानते। अगर आप अदरक को गैस में अच्छे से भून के चम्मच की सहायता से उसके छिलके को निकाल देते हो, उसके बाद उसके छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सी में डाल के उसका पेस्ट बना लेना, फिर एक बर्तन में निकाल के गैस के ऊपर चढ़ा के 5 मिनट गर्म करना, फिर उसमें 100 ग्राम गुड़ डाल देना, उसको अच्छी तरह से पका लेना जब तक उसका पेस्ट ना बन जाए। उसके बाद उसमें 1 चम्मच काला नमक और 1 चम्मच हल्दी डालकर अच्छे से पका लेना, फिर एक डिब्बे में भर के रख लेना। और आपको ठंड के मौसम में जब भी सर्दी जुकाम, गले में खराश या बलगम जम जाए, इसका 1 चम्मच खा लेना। इससे आपकी सर्दी और जुकाम 90 साल के लिए गायब हो